الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون صدق الله العظيم तो भी उस जज्बे और वलवले से ज्यादा और आपने एक बार फिर पाकिस्तान के सियाह सफेद के मालिकों को ये पैगाम दे दिया है कि हम इस मुल्क के लिए आपकी जाली असेंबलियों को कबूल नहीं कर रहे। हमने एक बार फिर उनको वाज़ह पैगाम दे दिया है कि आपकी धांधलियों की पैदावार हुकूमत आवाम की नुमाइंदा नहीं है, ये हुकूमतें ये असेंबलियां एस्टेब्लिशमेंट की नुमाइंदा तो हो सकती है लेकिन इसे पाकिस्तान के अवाम का नुमाइंदा कहना मेरे नजदीक पाकिस्तान के अवाम की तवहीन है। हम अपनी कौम की तवहीन बर्दाश्त नहीं कर सकते। आज हम अपनी कौम और इस मुल्क के अवाम के इज्जत नफ्स का मुकदमा लेकर मैदान में आए हैं। आज हम अपने अवाम के वोट के हक का मुकदमा लेकर मैदान में आए हैं और मुझे एक दो दिन कबल अफवाज पाकिस्तान के एक तर्जुमान की प्रेस कॉन्फ्रेंस जो गालिबन 3 घंटों पर मुहित थी, और कुछ पता नहीं चला कि 3 घंटे में उसने कहा क्या। इतनी फसाहत और बलागत के साथ बात कर रहा था। वो बज़ाहिर तो तासर दे रहा था कि वो ये बातें किसी और के खिलाफ कर रहा है, लेकिन जो भी बात करता था कोशिश करता था कि वो मेरी बातों का जवाब दे। मैं जिस जगह पे खड़ा हूं किसी दलील से हूं। मैं यूं ही दस्त गरेबान नहीं जमाने से। हमें क्या पड़ी है 10 लाख लोगों को इस मैदान में लाना, सफर करके यहां आना, सफर और मौसम की तकलीफ बर्दाश्त करना, फिर कहता है कि इलेक्शन के हवाले से फौज का कोई रोल नहीं। मैं भी आपको बताना चाहता हूं, मैं भी बताना चाहता हूं कि आईन में कानून में रूल्स में कोई रूल्स नहीं है कि फौज सियासत में बात करे। और मैं भी मानता हूं कि आईन और कानून के रोस्टर से तुम्हारा कोई रोल नहीं, लेकिन ये सारा रोला ही तेरा है। ये रोला तेरा है। कहता
پر تنقید کرنا یہ تو ملک کے خلاف بات کرنی ہے. ہاں میں بھی جانتا ہوں کہ فوج میری ریاست کی محافظ ہے, لیکن جب آپ آرٹیکل آئینی آرٹیکل کے مطابق حلف اٹھاتے ہو فوج میں شامل ہونے کے وقت کہ میرا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہوگا, میں سیاست میں کوئی حصہ نہیں لوں گا, پھر جس وقت تم سیاست میں حصہ لیتے ہو تو پھر تم اس وقت پاکستان کے فوجی نہیں رہتے, اس لیے میں تم پر تنقید کرتا ہوں. میں ملک میں کوئی اندھی سیاست نہیں کر رہا, میں ملک کے آرمی چیف کو بھی جانتا ہوں, آئی ایس آئی کے چیف کو بھی جانتا ہوں, میں مقتدرہ کو بھی جانتا ہوں. میں 40 سال سے زیادہ عرصہ پاکستانی سیاست سے وابستہ رہ کر کس چیز سے امن واقف ہوں کہ تم مجھے صفائی دو گے کہ میں نے سیاست میں حصہ لینا ہے یا نہیں. میرا دعویٰ آپ کے خلاف یہ ہے کہ تم نے سیاست میں حصہ لیا ہے, اس کے بعد تم پاکستان کے فوجی نہیں رہے کہ میرے اوپر تمہارا احترام لازم ہو. ہاں واپس فوجی بن جاؤ, واپس فوجی بن جاؤ, جہاں سے نکلے وہیں کھڑے ہو جاؤ, میں آپ کے شانہ بشانہ کھڑا ہو جاؤں. شاید یا تم نے مجھے نہیں پہچانا یا میں نے تمہیں نہیں پہچانا, لیکن مجھے پوری طرح اطمینان ہے کہ میں نے آپ کو ٹھیک سمجھا. مجھے آپ کے بارے میں اپنی رائے دینے میں کوئی کسی قسم کا تردد نہیں ہے. میرے محترم دوستو, پاکستان کے قیام میں تمہارا کوئی رول نہیں. پاکستان کو پاکستان کے ہندوستان کے مسلمانوں نے بنایا, عوام نے بنایا, قربانیاں دی اور ان قربانیوں کے نتیجے میں پاکستان بنا ہے, اور پاکستان کا جھنڈا تم نے نہیں لہرایا, پاکستان کا جھنڈا ہم نے لہرایا. پاکستان جب بنا ہے تو تمہارا کردار پاکستان کو توڑنے میں ہے, پاکستان کو بنانے میں نہیں. سن 1971 میں 90,000 سے زیادہ فوجی ایک ہندو کے سامنے سرنگون ہوئے, تمہارے کردار نے ہماری طرف. تمہارے کردار نے قوم کے سروں پر ذلت اور رسوائی کا ٹوکرا. ہم بھی آپ کو جانتے ہیں اور آپ جانتے ہیں, اور تم اگر وردی پہن کر مجھ پر کوئی روپ ڈالنے کی کوشش کرتے ہو تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ تم سارے مل کر بھی میرے جسم پر روح تک نہیں. معاملات کو ٹھیک کرو, ہم اس لیے آئے ہیں کہ آپ کو بتائیں کہ معاملات کو ٹھیک کرو, سیاست سے دستبردار ہو جاؤ, اپنے پوزیشن پر واپس چلے جاؤ. اور میں یہ بھی آج آپ کی تائید سے کہنا چاہتا ہوں, آپ کی تائید سے کہنا چاہتا ہوں کہ آپ کو قبائلی علاقوں سے نکلنا ہے. آپریشنوں کے نام پر ہمیں اپنی خیر خواہیاں مت دکھاؤ. تم نے 2010 سے آپریشن شروع کیے ہیں, آج 2024 ہے, 14-15 سال ہو گئے ہمیں امن دینے کے نام پر قبائل کو تباہ و برباد کر دیا,
कबायलों की इज्जतों को तबाह बर्बाद कर दिया, कबायल के शमले तुमने गिरा दिए, कबायल की पगड़ियां तुमने उछाल दी। ये तो जमीयत उलमा इस्लाम थी जिसने कबायल का जरगा बनाकर कबायल का नुमाइंदा बनकर अपना मौकफ दिया था, और हमारा गुनाह यही था कि आपने आपने जब पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी 2008 के बाद आपने कबायली इलाकों में ऑपरेशन का फैसला किया, और मैंने कहा कि ये हिकमत अमली ठीक नहीं है, मेरा यही बुला था। और अगर मेरी राय गलत थी तो फिर आज तक दहशतगर्दी खत्म क्यों नहीं हुई, फिर आज तक दहशतगर्द क्यों मौजूद है? तुमने अफगानिस्तान की सरहद में बाढ़ लगाया, खुद बाजवा साहब ने मुझे कहा कि अब हमने बाढ़ लगा दिया है, कोई शख्स उधर जा सकेगा नहीं इधर आ सकेगा। 40,000 लोग उधर गए, 20 साल वहां लड़े और फिर तुम्हारे बाढ़ को उड़ा के वापस आ गए। आज फिर मेरी जिंदगी क्यों खतरे में है अगर आप मेरे वाकई मुहाफिज हैं? तो अगर आप मेरे मुहाफिज हैं तो आज फिर क्यों मैं उस मुश्किल से गुजर रहा हूं? आज मेरे रास्ते फिर गैर महफूज क्यों हैं? आज मेरे गलियां क्यों गैर महफूज हैं? आज मेरे मुल्क के शहरी क्यों गैर महफूज हैं? तो इसका माना यह है कि हमने आपके ऑपरेशन के हवाले से जो उस वक्त तहफ्फुज़ात दिए थे वो ठीक थे, और आपने हमें अमन अमान का इत्मीनान दिलाया था, तुम अपने दावों में गलत साबित हो। मेरे मोहतरम दोस्तों, जो मियां नवाज शरीफ साहब की हुकूमत थी तो आपने फाटा इंतजाम का फैसला किया, मैंने हर फॉर्म पर दलाल दिए, मैंने पार्लियामेंट में दलाल दिए, मैंने तुम्हारे साथ मखसूस मीटिंगों में दलाल दिए कि तुम इंतजाम का फैसला करना गलत कर रहे हो, ये इस वक्त सही नहीं है, आपको मुश्किलात पेश होंगी, अफगानिस्तान के साथ मामला बनेंगे, लेकिन हमारी बात नहीं मानी गई, और हमारा गुनाह यही था कि हमने एक ऐसी बात आपसे कही जिसको आपने हमारे साथ मीटिंगों में तस्लीम किया, और फिर जब आप मान गए मेरे साथ 4 पॉइंट्स पर इत्तेफाक कर लिया तुम लोगों ने, तो फिर क्यों मेरे पास पाकिस्तान के अंदर ड्यूटी देने वाला एक अमरीकी अफसर लेकर फिर वो मुझे क्यों पूछता है कि आप क्यों मुखालफत कर रहे हैं? फिर वो मुझे क्यों कहता है कि आपको इंतजाम करना पड़ेगा? ये फैसला आपका मानू या तुम्हारे आकाओं का मानू? मेरा गुनाह ये था कि मैंने फैसले से इतना फराय किया था, और मैंने आपसे कहा था जो कुछ तुम कर रहे हो वो गलत कर रहे हो, और जाओ आप खैबर पश्तूनख्वा के लोग बेहतर तौर पर फाटा के हालात का जायजा ले सकते हैं, आप बताएं कि फाटा की सूरत हाल अब क्या है? न वो फाटा है, मुझे बात करना है, मैं बात करना चाहता हूं कि आज मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि फाटा के आवाम कहां खड़े हैं? न इधर के रहे न उधर के रहे। तुमने कहा था कि हम 10 साल में 1,000 अरब रुपया उनको देंगे, और हर साल 100 अरब उनको देंगे, उनको तरक्की देने के लिए, उनको शक्ल के लोगों के बराबर लाने के लिए। आज 8 साल गुजर गए हैं उसके, और आज तक तुम 100 अरब भी पूरे नहीं कर सके हो उनके, चाहे कि आप 900 अरब मजीद में पूरे करें।
क्यों धोखा किया आपने, क्यों बाहर का इशारा कबूल किया अपने मुल्क के अंदर, क्यों अपनी खुद मुख्तारी को बेचा। मेरी राय पाकिस्तान के खुद मुख्तारी के लिए थी, कबायल के आवाम के लिए थी। और मैंने आपसे ये भी कहा था कि कबायल से पूछ लो, अगर वो चाहते हैं इंतजाम करना तो रेफरेंडम करा दो, अगर कबायल की ख्वाहिश होगी कोई एतराज नहीं होगा। आज आपके इस तारीखी इज्तिमा के सामने फिर मैं एक दफा कहता हूं कि अगर उस वक्त रेफरेंडम नहीं था, अब तो उन्होंने मजा चख लिया होगा, अब तो 8 साल के बाद वो मुतमैन होंगे। आज रेफरेंडम करा दो, कबायली आवाम अपनी पोजीशन पर वापस जाना चाहते हैं या तुम्हारे इंतजाम को कबूल करते हैं। आज चैलेंज करता हूं तुम्हें, कौन से पूछो। मुझे याद है बात उन लोगों के वो अल्फाज, मुझे जबान पर लाने में शर्म आती है जब इन्हीं लोगों ने कहा, छोड़िए मौलाना, कबायल भी कोई ऐसे लोग हैं जिनसे पूछने की जरूरत होती है। मैं अपने आवाम के बारे में तुम्हारी राय जानता हूं, तो अब आप बताएं कि क्या हमारी राय गलत थी। हमें पाकिस्तान में मेगा प्रोजेक्ट्स चाहिए थे, किसके इशारे पर तुमने मेगा प्रोजेक्ट्स रुकवाए। मैंने आपसे ये कहा था कि रेकोडिक जो बलोचों की मिल्कियत है उस पर कानून साजी जायज नहीं, कि आप 18वीं तरमीम की मुखालफत करके आप रेकोडेक को बैनुल-अक़वामी कंपनियों के हवाले करें, उसके मफादात को आप बेचें और बलोच लोगों को, बलोचिस्तान के लोगों को आप महरूम करें। मैंने तो यही जरूर किया था कि अपने कौम के पश्तूनों और बलोचों के हक की बात की थी, और तुमने फैसला कर लिया कि ये शख्स हर मरहले पर हमारे फैसले में रुकावट बनता है। मेरे फैसले भी तारीख पे लिखे जा रहे हैं, मेरी राय भी तारीख के औराक पे रकम हो रही है, तुम्हारे फैसले भी तारीख के औराक पे रकम हो रहे हैं। तारीख फैसला करेगी कि तुमने कौम से गद्दारी की थी, तुमने कौम को बेचा था, उसके मफाद को बेचा था, और तारीख लिखेगी कि इस शख्स ने अपने कौम और अपने बच्चों के हुकूक की हिफाजत के लिए आवाज उठाई। हम बिना वजह नहीं लड़ा करते, हमें किसी से लड़ने का शौक नहीं है, और आप जानते हैं हम तकरीरों में गालियां नहीं दिया करते, हम तकरीरों में किसी का मजाक नहीं उड़ाते, लेकिन हम अपना नुक्ता नजर वजह से पेश करते हैं। हम अपना नुक्ता नजर पेश करें तब भी तुम ना आते, वो आपके मेरे मोहतरम दोस्तों, आज पूरी दुनिया के सामने वाजे है, पूरी दुनिया के सामने वाजे है जो फलस्तीनी अपनी आजादी की जंग लड़ रहे हैं, और 7 अक्टूबर 2023 से जिस जंग का आगाज हुआ था, आज इसराइली फलस्तीनी मुजाहिदीन का मुकाबला करने के बजाय वहां की आबादियों पर बमबारी कर रही है, गजा पे बमबारी हो रही है, खान यूनुस पे बमबारी हो रही है, शहरी आबादियों पर बमबारी हो रही है, शहर तहस नहस कर दिए गए हैं, खंडरात बन गए हैं, वो लोग कैंपों में चले गए, 40,000 से ज्यादा फलस्तीनी शहीद हो चुके हैं, अक्सरियत उनमें छोटे बच्चों की है, अक्सरियत उनमें खवातीन की है, बेगुनाह फलस्तीनियों की है। तुमने 40,000 से ज्यादा उन लोगों को जंग का हिस्सा नहीं थे,
शहीद किया, वो कैंप में चले गए, तुमने उनके कैंप पर बम मारे और इस वक्त अमरीका उनको सपोर्ट कर रहा है, बरतानिया उनको सपोर्ट कर रहा है। हमारे हुक्मरानों में जरूरत नहीं कि फलस्तीन पर एक वाज़े हाथ और ठोस बयान दे सके। और सिर्फ ये नहीं, इलेक्शन से पहले मैं हमास के साथ यकजहती के लिए कदम चला गया। दुनिया ने देखा कि हमने अगर अमरीकी वजीर खारजा तलबी आता है और तलबी में वो तकरीर करता है और कहता है कि मैं अमेरिका के वजीर खारजा की हैसियत से नहीं आया, मैं एक यहूदी की हैसियत से तुम्हारे पास आया हूँ, एक यहूदी के तौर पर तुमसे ये चिट्ठी करने के लिए आया हूँ, तो क्या ये मेरा फर्ज नहीं बनता कि मैं भी कतर जाकर फिलिस्तीनी क़यादत को ये कहूँ, हमास की क़यादत को ये कहूँ कि फजल रहमान एक पाकिस्तानी की हैसियत से नहीं, एक मुसलमान मुजाहिद के तौर पर आपसे ये चिट्ठी के लिए आया। मैं बरमला गया हूं, लेकिन फिर बताओ इलेक्शन के वक्त तुम पर दबाव आया या नहीं, तुम्हें अमरीकियों ने कहा या नहीं कि ये तो फिलिस्तीनी और हमास की हिमायत करता है, आइंदा असेंबलियों में हम इनको नहीं देखना चाहते। अगर तुम्हारे अंदर ईमान है तो सच बोलो पाओ के सामने, वहां के दबाव पर एक मुसलमान भाई के हक में उठने वाले आवाज को दफन करने की कोशिश करते हो, लेकिन तुम्हें पता नहीं था, गुलामाना जहन फिर सोचता नहीं है कि मुझसे क्या करवाया जा रहा है। आज कहते हो 9 मई और 9 मई को जो हुआ था वो बताइए और हम ये कर देंगे वो कर देंगे। और खुदा के बंदे, तुम्हारी धांधली के नतीजे में जो मैंडेट सामने आया, अब दो रास्ते हैं आपके लिए, या कह दो कि हमने धांधली की है जिस तरह के हमारा दावा है आपके ऊपर, कह दो कि हमने धांधली की है, और अगर तुमने धांधली नहीं की तो फिर अवाम ने आपके 9 मई के बयानी पर दफन कर दिया, उसे मुस्तरद कर दिया। मेरे मोहतरम दोस्तों, हमारा मौकफ हर वक्त सही और वाज़ेह रहा है, हमने दो टोक बात की है। मैं आज भी पाकिस्तान नहीं इस्लामी दुनिया पर फलस्तीनियों का कल्ब समझता हूं कि इस वक्त तक वो एहतियात से जुबान क्यों इस्तेमाल कर रहे हैं, डट कर उनके शाना बशाना क्यों खड़े नहीं हो रहे हैं। हम यूं कर देंगे और हम यूं कर देंगे और हम ये कर देंगे और हम वो कर देंगे, इधर उधर की बातें तो इधर उधर की न बात कर, ये बता के काफिला क्यों लुटा। मुझे राह हसन से गरज नहीं, तेरी रहबरी के सवाल। इसलिए हमने ऐलान कर दिया कि अब फैसले ऐवान में नहीं मैदान में होंगे, और पेशावर का यह मैदान जो कई किलोमीटर तक आपने भर दिया है, अगर वो ये समझते हैं कि अवाम होते क्या है, अवाम होते क्या है, तुम्हें भेड़ बकरियों की तरह समझते हैं, जैसे चाहे वो हमें हांके, तो या अभी तक मुल्क मरा नहीं है, अभी तक जमीयत उलमा जिंदा है, अभी तक फजल रहमान जिंदा है, और निकलेगा और कौम को बताएगा कि आप ही हैं, आप जिंदा कौम हैं, आप मुजाहिद कौम हैं, आप मैदान में हैं, आपकी
असेंबली आपकी नुमाइंदा नहीं है, ये स्टेट और स्टेट पर बैठी हुई क्यादत यही आपकी नुमाइंदा है। किस किस का रोना रोए, हमारी अदालतें भी जहां हम इंसाफ की उम्मीद से उनकी खिदमत में हाजिर होते हैं न हाजिर हो तब भी हम गुनाहगार, और हम हाजिर होते हैं तब भी 50 साल के बाद सुप्रीम कोर्ट मुझे कहती है कि वो 50 साल पहले जिस सुप्रीम कोर्ट ने जुल्फकार अली भुट्टो को फांसी की सजा दी थी वो गलत थी। जब आप अपने उस फैसले को जिसमें आप उनके वजीर आजम को लटका देते हैं और 50 साल के बाद कहते हैं कि हमसे तो गलती हुई थी, मैं खत्म नबूवत के हवाले से मुकदमा इस अदालत के हवाले कर दूं कि जिसके फैसले ने मुझे वाज़ेह इशारा दे दिए है कि आप अदालती सतह पर कादियानियों को तहफ्फुज़ देने की कोशिश कर रहे हैं। ये हमारी अदालतें फैसला पहले कर दिया और इल्मी लिहाज से जाहिलाना फैसला किया, हर एक को अपने मजहब की तब्दील करना चाहिए, तो उसके लिए भी कोई कानून है, कोई तरीकाकार है उसका। तुम कुरान की तिलावत शायद कर सकते हो तो तुमने कोई आयत पढ़ ली होगी, ये पता नहीं कि उस आयत का मतलब क्या है, और मैं तुम्हें तो याद रखो अगर तुम खत्म नबूवत के इस अजीम शान तरमीम को जिसे पार्लियामेंट ने मुत्तफ़िका पास किया, उस तहरीक को जो 1974 में चली, उस तहरीक को जो 1953 में चली, लाहौर की गलियों में 10,000 मुसलमानों ने शहादत दे दी, क्या उस तहरीक को हम यूं ही भूल जाएं और एक जज साहब जो चाहे फैसला दे दें? लिहाजा ये फैसला वापस लेना पड़ेगा, और हमने ऐलान कर दिया है। मैं आज उस ऐलान को फिर दोहरा रहा हूं कि 7 सितंबर 1974 को पार्लियामेंट ने फैसला दिया था और इस साल 7 सितंबर 2024 को उसके 50 साल पूरे हो रहे हैं। इन 50 सालों के पूरे होने पर इंशाल्लाह हम और आप सब मीनार पाकिस्तान लाहौर पर इसकी गोल्डन जॉबी बनाएंगे। और ये भी बता देना चाहता हूं कि जो काफिला शीन से रवाना हुआ था फिर कराची पहुंचा और वो काफिला आज यहां पेशावर में पड़ाव डाले हुए हैं। ये अजीमुशान लाखों इंसानों का इज्तिमा जो इस पूरे सूबे के आवाम की नुमाइंदगी कर रहा है, इंशाल्लाह 1 जून को ये तहरीक ये काफिला आगे बढ़ेगा और मुजफ्फरगढ़ में जनूबी पंजाब का बहुत बड़ा मिलियन मार्ग और बहुत बड़ी आवामी असेंबली मुलाकात करेंगे। हम कोई मफाद लेकर घरों से नहीं निकले कि आप हमें पेशकशें करते रहें और कोई अच्छी सी पेशकश आई और हमने कबूल कर ली। हमने पूरा मैंडेट आपको बता दिया है, हम पब्लिक के मैंडेट के साथ बात कर रहे हैं, हम आईन की जुबान में बात कर रहे हैं। तुम आईन को कबूल कर लो, आईन के मुताबिक जिंदगी गुजारो,
आईन के मुताबिक जनरल रहो, आईन के मुताबिक फौजी रहो, मैं सबसे ज्यादा आपका एहतराम करता हूं। अगर मैं फौजी नहीं बन सकता, अगर मैं फौज की वर्दी नहीं पहन सकता और मेरे लिए जायज नहीं है, मेरा आईन और कानून मुझे इसकी इजाजत नहीं देता, आप कौन होते हैं कि मेरा लिबास पहनकर सियासी मैदान में आकर सियासी किरदार अदा करो? नारा, ये है सारे वो सूरत हाल जो हमने अपनाई है। तो याद रखो, ये इश्तेमा, ये अवामी असम्बली इत्तेफाक राय के साथ 8 फरवरी 2024 के इंतखाबात के नतीजे को मुस्तरद कर दिया। मुस्तरद, आपका वोट कोई इतराफ तो नहीं कर रहा है? नामंजूर, नामंजूर, 8 फरवरी के इंतखाबात नामंजूर, खड़े होकर कहे दोस्तों, बात दलायल के साथ होगी, दोस्त धमकी नहीं चलेगी। अगर आपका ये ख्याल है कि एक रोबदान किस्म का धमकियों भरा बयान देकर आप हमें खामोश कर लेंगे, हम आपको खामोश करने आए हैं, खुद बोलने के लिए निकले हैं। उर्दू के लेकिन वेद पख्तो लहजा के औस्ता खबर है कौन समाज खबर है उर्दू के वे दादा पख्तो पजामा की उर्दू है जिसम माने बरा खारी दा इज्जत वाली इज्जत आज को इज्जत नहीं मैं लड़े का जिसम बोझदा हमें कबूल नहीं है, हमें सिंध में भी कबूल नहीं, हमें बलोचिस्तान में भी कबूल नहीं, हमें पंजाब में भी कबूल नहीं, हमें खैबर पख्तूनख्वा में भी कबूल नहीं। और ये अवामी तहरीक आगे बढ़ेगी, ये सिर्फ जलसों तक अब महदूद नहीं रहेगी। मेरे साथियों, मैं आपकी कुव्वत से बातें कर रहा हूँ। ऊपर अल्लाह की कुव्वत है, जमीन पर आप खुदा की कुव्वत बने और अपनी कुव्वत की बुनियाद पर मुझे हौसला मिल रहा है कि मैं आपकी नुमाइंदगी कर रहा हूँ। अगर हालात सख्त हो जाते हैं, जेलों तक जाता है तो जाएंगे या नहीं? जाएंगे इंशाल्लाह।
بنے جینو نہ پوستا حکومت نہ من मेरे मोहतरम दोस्तों, ये वो पैगाम है जो हम इन इश्तेहारात के जरिए अपने मुख्तदरा को भी फहराना चाहते हैं, अपनी ब्यूरोक्रेसी को भी पहुंचाना चाहते हैं, बैनुल अक़वामी एस्टेब्लिशमेंट को भी बताना चाहते हैं, हम पाकिस्तान में गुलाम बनकर जिंदा रहने के लिए तैयार नहीं है। अल्लाह ताला आपको सलामत रखे, इन्हीं जज्बों के साथ सलामत रखे, इस खुददारी के साथ और खुद मुख्तारी के जज्बात के साथ हम एक आजाद कौम हैं और पूरी आजादी के साथ इस सरजमीन पर जिंदा रहना चाहते हैं। हमें अल्लाह ने तुम्हारी गुलामी के लिए पैदा नहीं किया, हमें माँ बाप ने तुम्हारी गुलामी के लिए नहीं पैदा किया। मैं आज इनको पैगाम देना चाहता हूँ, वही पैगाम जो हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला ने दिया था, वतस्तअबदुन नास वक़द वलदतहुम उम्महातुहुम अहरारा। तुमने कब से इन लोगों को अपना गुलाम समझ लिया है, जबकि इनकी माओ ने इनको आजाद किया था। ये हजरत उमर फारूक के अल्फाज थे, हम उन्हीं तालीमात के पैरोकार हैं और इंशाल्लाह उसी जज्बे के साथ आगे बढ़ेंगे। अल्लाह हमारा हामी व नासिर हो। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।